resource person, Mr. Krishna, is already with us. Sudhanshu sir, our student service coordinator, is with us. I think I'm audible. Krishna sir? Yeah, you're audible. Yes, hello. Good evening, students. Good evening, everyone. Those who are present with us on a special webinar on multimedia and animation. So students, it's Sunday and today you must be relaxed at home. So Rizli Vidyalaya bought something interesting and something new for the students. Let us just join the session and know about the multimedia and animation. The students, we all know that doing surfing on social media site, you all love the meme pages, which we are very interesting on the social media. So, but how it is done? And so, for this purpose, today Rizli Vidyalaya is organizing a webinar on multimedia animation. So, before starting up, do a brief introduction about Mr. Krishna Kumar. Many of you might know him. He's a proud Brazilian. So, just let me tell you about our resource person, Mr. Krishna Kumar. Krishna Kumar, motion graphic designer, video creator for Amazon. I think there was a technical glitch in the system. I think it is all right now. Resource person, Mr. Krishna, can you please tell? Is it all right? Yeah, this is all right, sir. Now you are audible. And I think your video is breaking, but like... Hello? The connectivity is not good today. So... Am I audible? Yeah, you can audible. You can do one thing, sir. You can switch off your video, then we can hear you. Like, if there is like internet issue. Okay, maybe. Okay, so starting up with his introduction about the resource person, Mr. Krishna Kumar, BSc in Animation and Multimedia from Himalayan University. He has completed in 2020. He has Yes, are we audible? Am I audible, Krishna? Now you are audible, sir. Okay. So continuing about your introduction, it's a technical glitch. So high and senior secondary school graduate, he has joined from Rizli Vidyalaya. He has passed out in class 10th in 2015 and completed his 12th from Rizli Vidyalaya in the year 2017. Now as a motion graphic designer and video creator from 2019 to present, he is working for Amazon Seller App in Bangalore, and freelancing he has been continuing since 2021. Worked with brand like Amazon Advertising,
MyGov, Golden Touch, Top and Town, etc. for creative projects. He has been given the 24 FPS award in animation and visual effects. This was a brief introduction about the resource person, Mr. Krishna Kumar. So now I would request our resource person, Mr. Krishna Kumar, to take over the proceedings and start the session for today. Thank you, and over to Mr. Krishna. Thank you so much, sir. And thank you for this brief introduction. Today I'll be conducting this webinar on this career on animation and multimedia. Just I wanted to present my screen. Sir, can you please give me permission for the presenting my screen? Hello? Yes, yes. Just a minute. Sure. No, you are already given the co-host rights. So you can start the screen sharing. Yeah. Yeah, it is visible. Okay. Good evening, students. This is Krishna Kumar, ex-student of Grizzly Vidyalaya. And now I'm working with Amazon Seller App now as a motion graphic artist and a video creator. Today, I'll be speaking on a career in animation and multimedia. So, आप लोग में से हर कोई एक अभी जो भी स्टूडेंट्स है हर एक का एक रुचि होता है कि ये मल्टीमीडिया क्या चीज है. मल्टीमीडिया और एनिमेशन ये ऐसा फील्ड है, दिस इज योर हॉबीज और योर प्रोफेशन. यू कैन बी डू इट एज योर हॉबी एंड योर प्रोफेशन जस्ट दैट. सो बचपन में आप लोग सब कोई ना कोई हर एक कोई ये एनिमेशन और दिस मल्टीमीडिया का ये एडिक्टिव होंगे ही होंगे. हर एक को कार्टून पसंद होगा, हर एक को कुछ ना कुछ चाहिए ही होगा. एक जरिया जिससे आप एंटरटेन हो सके या फिर जिससे आपको थोड़ा सा कुछ इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो सके. तो मैं आज इसके बारे में बताने जा रहा हूँ, इसमें क्या करियर ऑप्शन है, क्या स्कोप है, किस तरह से हम इसमें जा सकते हैं और किस तरह से हम आगे प्रोसीड कर सकते हैं इस फील्ड में. तो मैं आप लोग का कुछ क्वेश्चंस होंगे जो कि मैं लास्ट में कवर अप करूंगा, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि ये कितने सारे ये फील्ड में इंटरेस्टेड है. मैं चैट बॉक्स में आप लोग का रिस्पॉन्सेज देख रहा हूँ अभी, तो आप बता सकते हैं कि कितने सारे इंटरेस्टेड हो इस फील्ड में आप लोग. जस्ट जस्ट टाइप यस और समथिंग. I'll be watching your responses here. Okay. ठीक है. तो आयुष कुमार responses. Yes. Okay. Very nice. तो मैं इस पे pursue करना चाहता हूँ. तो इसके आगे मैं बताना चाहता हूँ. वो मैं Wow, ये लिख रहे सर पबजी खेलते हैं. वेरी नाइस. हाँ, ये भी एक पार्ट है एक एनिमेशन मल्टीमीडिया का, क्योंकि अभी भी स्टूडेंट्स हर एक छात्र हर एक लोग ये गेम इंडस्ट्री का हो या फिर एनिमेटेड फिल्म इंडस्ट्री या फिर कोई भी क्षेत्र हो सोशल मीडिया का, हर एक कोई एडिक्टिव है. लेकिन ये कैसे होता है, हम लोग सारे कोई तो यूज करते हैं बट ये होता कैसे है. तो मैं जो आज कवर अप करने जा रहा हूँ, व्हाट आर एनिमेशन इन मल्टीमीडिया एंड देयर यूजेज, types of animation and multimedia, eligibility criteria, courses and career opportunity. ठीक है. तो animation and multimedia है क्या. First of all, multimedia एक ऐसा चीज है जो जो भी form, as a text,
एज ए ऑडियो, एज ए वीडियो, एज ए एनिमेशन, जो भी अगर हम देखें तो वो एक मल्टीमीडिया के अंदर ही आता है। और ये एनिमेशन, एनिमेशन भी मल्टीमीडिया के अंदर आता है। और एनिमेशन क्या है, कोई भी स्टैटिक ऑब्जेक्ट्स को अगर हम कुछ भी पिक्चर एनिमेशन मतलब उसको मोशन दे तो उसको एनिमेशन बोलते हैं। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट हो, मान के चलिए मतलब एक स्टैटिक फोटो हो, उसको हम एक स्पीड में चलाएं, कुछ स्पीड में चलाएं, तो वो मतलब उसको एक मोशन दे रहे हैं, तो वो एनिमेशन है। और ये अभी हर एक फील्ड में यूज हो रहा है, ना कि ये फिल्म इंडस्ट्री में, ना ही ये इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में, बाकी ये हर एक फील्ड में यूज हो रहा है। आईटी इंडस्ट्री, एजुकेशन एजुकेशन सेक्टर, इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री, गेमिंग इंडस्ट्री, आर्टिस्टिक इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज, और हर एक फील्ड में। अभी ये एक ऐसा फील्ड है, मतलब ये एक ऐसा सोर्स है कि मतलब ये आईटी इंडस्ट्री को भी ये लीड अप करने वाला है कुछ 4 and 5 years के लगभग में अप्रोक्स, एज मैंने जिस तरह से मैं अपना ये रिसर्च किया है कि ये मतलब लीड अप करेगा ही करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि अब इसका ये जो स्कोप है सिर्फ ये मतलब ये फिल्म इंडस्ट्री तक ही सीमित नहीं रह चुका है, ये हर एक इंडस्ट्री तक पहुंच चुका है। जैसे भी आप अगर इंटीरियर डिजाइनिंग बनना है, इंटीरियर डिजाइनिंग चाहिए किसी को, तो वो वहाँ पे एनिमेटर का वहाँ पे होगा ही होगा यूज, क्योंकि अगर वो उसके बिना वो सॉफ्टवेयर यूज नहीं करेंगे तो वो वहाँ पे वो मॉडल क्रिएट नहीं कर पाएंगे, वो अगर वो फिर वो दिखा नहीं पाएंगे, मतलब क्लाइंट्स को दिखा नहीं पाएंगे कि क्या है, मतलब वो किस तरह से वो प्रेजेंट करना चाहते हैं। ओके, आईटी पार्क, गुड। ओके, नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट टाइप्स ऑफ एनिमेशन। तो देर लाइक 4 types एंड मोर देन 4 types, बट हियर आई मेंशन लाइक ओनली 4 types। ट्रेडिशनल एनिमेशन लाइक दैट इज ऑल्सो कॉल्ड 2D एनिमेशन, 3D एनिमेशन एंड स्टॉप मोशन एनिमेशन, मोशन ग्राफिक एनिमेशन। वॉट इज ट्रेडिशनल एनिमेशन, जो कि मतलब एक आप पेज पे देख रहे हो, मतलब वो एक उसका कोई भी प्रोस्पेक्टिव ना हो, वो सिर्फ एक प्रोस्पेक्टिव में हो, तो उसको वो 2D मतलब वो आप पहले एक टॉम एंड जेरी देखते होगे, पहले का जो एनिमेशन था वो मतलब एक स्टैटिक था, मतलब वो उसका कोई शेप्स नहीं था, मतलब वो एक तरह से मतलब एक शेप्स है, वो उसको आप कुछ टाइम फ्रेम में चला दे तो वो एक वो उसका कुछ डायमेंशन नहीं है, मतलब 2 dimension का है वो बस। तो वो पहले यूज होता था, अभी का इंडस्ट्री में मतलब वो यूज नहीं होता है 2D एनिमेशन। 3D एनिमेशन जो कि फुल्ली उस कंप्यूटर बेस्ड और लाइक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से जो कि ये क्रिएट किया जाता है, जो कि सॉफ्टवेयर है जैसे माया, मैक्स, ब्लेंडर एक्सेट्रा। और ये अभी के इंडस्ट्री में मतलब अभी इस टाइम पे बहुत ज्यादा ये यूज हो रहा है इसका, क्योंकि मतलब ये हर एक फील्ड में मतलब सबसे ज्यादा ये बूम कर रहा है। तो ये एक तरह से एक अभी एक करियर अपॉर्चुनिटी है हम लोग का, मतलब ये जो भी अभी भी स्टूडेंट आ रहे हैं इसमें बहुत अच्छे से इसमें आप मतलब प्रोस्यूट कर सकते हैं, और मतलब आगे के मतलब जो भी फ्यूचर है आपका, आप इसमें जाके अच्छे से अपना करियर क्रिएट कर सकते हो। ये एक 3D एनिमेशन है, मैं एक वीडियो मतलब आप लोग के लिए किया हुआ था, मतलब वो यहाँ पे अभी प्ले नहीं कर सकता क्योंकि उसमें कुछ टेक्निकल इशू है, ऑडियो यहाँ पे ऑडिबल नहीं हो पाएगा आप लोग को, इसलिए मैं वो शो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं आप लोग को वो लिंक दे दूंगा, आप बाद में उसे जाके देख लेना, तो वो ज्यादा आप लोग को थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन हो जाएगा कि मतलब या ट्रेडिशनल इज ऑल टाइप, या आई एम यूजिंग वर्चुअल बैकग्राउंड दैट इज ऑल्सो लाइक ओके। तो क्या मैं बात कर रहा था कि हाँ 3D एनिमेशन, तो वो 3D एनिमेशन का उसका डेप्थ होते हैं जो कि 3 dimension में होते हैं। तो वो अभी आप अभी हर एक इंडस्ट्री में, जैसे अभी कोई भी आप न्यू एनिमेटेड मूवी का ले लो, जैसे हो गया कुंफू पांडा हो गया, या फिर आइसबर्ग हो गया, ये सब मूवी जो कि अभी 3D एनिमेशन, ये सब मल्टीपल डायमेंशन जो कि अभी यूज करते हैं, मतलब ये अभी इंडस्ट्री में यूजेज हो रहा है। स्टॉप मोशन एनिमेशन जो कि ये भी पहले यूज होता था, इसमें क्या होता था कि पहले पेपर में लोग ड्रॉ करते थे, लोग ड्रॉ कर करके मतलब उसको मतलब हर एक फ्रेम को, हर एक फोटो को ड्रॉ करते थे, उसके बाद वो
फ्रेम को एक साथ चलाते थे और वो फिर एक एनिमेशन के फॉर्म में वो नजर आता था, मतलब वो एक वीडियो के फॉर्म में नजर आता था। वीडियो क्या है? वीडियो भी कुछ नहीं है, वीडियो एक सीक्वेंस है इमेजेस का। अगर एक एक सेकेंड में अगर हम 25 इमेज प्ले करें तो वो दैट इज कॉल्ड लाइक अ वीडियो, बट दैट इफ यू आर लाइक शोइंग वन इमेज लाइक दैट इज वन इमेज, बट लाइक इफ यू आर शोइंग 25 इमेज इन वन सेकेंड दैट इज कॉल्ड अ वीडियो। नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट द मोशन ग्राफिक्स। नाउ यू कैन सी हियर लाइक डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइक एलिमेंट्स आर यूज्ड हियर इन दिस प्रेजेंटेशन, like these dots, this in background, like this is a background. So this is like some elements which is collected or like which is created by some animator, like some people. And this is like, if I'll give some motion in this is called like motion graphic animation. So these are the types, and like there are like more types, like clay animation and like फ्लिप मोशन एनिमेशन। आप लोग मतलब पहले क्या होता था ना कि ड्राइंग करके आप उसे फ्लिप कर रहे हो तो एक बहुत सारा मतलब क्या बोलते हैं उसको, एक सीक्वेंस में अगर आप देखेंगे तो वो मतलब नजर आता था कि मतलब हाँ कुछ चल रहा है उसके, मतलब वो एक थोड़ा सा सीन क्रिएट होता था कि हाँ कुछ चल रहा है। मतलब जैसे आप मैं इसे एक्सप्लेन इस तरह से करता हूँ कि अगर आप फ्लिप एनिमेशन, अगर एक पेपर लिए आप उसमें से आप पहले अपना ड्राइंग किए फिर किसी को मतलब वो किसी से दूर जाते हुए या फिर किसी से नेक्स्ट पेज में कुछ और ड्रॉ किए नेक्स्ट पेज में कुछ और, उसको एक साथ आप फ्लिप करेंगे तो वो मतलब वो एक सीक्वेंस में प्ले होगा और वो उसी को मतलब क्ले एनिमेशन और लाइक डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमेशन उसको बोलते हैं। वो अभी अब ज्यादा यूज नहीं होता है, वो एक ट्रेडिशनल ही है, पुराना ही है, अब यूज नहीं होता है वो इंडस्ट्री में। मैं नेक्स्ट स्लाइड पे जा रहा हूँ। तो अब आपको इस फील्ड में जाना है, ठीक है? तो इस फील्ड में अगर आपको जाना है तो क्या मतलब क्या आपको क्या चाहिए और कितना मतलब आपको परसेंटेज चाहिए, क्या आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए? तो जो भी इस फील्ड में जाते हैं तो मतलब मिनिमम एजुकेशन इसका या तो 10th पास होना चाहिए या 12th पास होना चाहिए। मिनिमम मार्क्स 50% मार्क्स होना चाहिए, उससे नीचे नहीं, क्योंकि इसमें भी ऐसा नहीं है कि आप मतलब कुछ भी हो तो आप ऐसे ही इंडस्ट्री में घुस गए, ऐसा नहीं है। आपको थोड़ा सा मतलब आपको थोड़ा सा क्रिएटिविटी आपके अंदर में होना चाहिए। बैकग्राउंड इन इज एनिमेशन इंस्टेड ऑफ वर्चुअल। ओके, I'm getting some question and like I'll definitely answer your question in like in end of this session. But like now I'm presenting this and like after ये presentation over होने के बाद मैं sure मैं आप लोग को answer करूँगा कि जो भी आप लोग का doubts हो आप sure मुझे मतलब पूछ सकते हैं। तो मैं अभी बता रहा था कि हाँ एक creative मतलब कैसे हो सकते हैं आप, जैसे अगर आप यहाँ पे देख सकते हो तो यहाँ पे अगर मैं इस स्क्रीन में अगर आप लोग से पूछूं तो यहाँ पे आप लोग क्या देख रहे हैं, कोई एक मतलब बता सकते हैं, कोई भी एक अनम्यूट करके अपने आप को। हेलो एनीवन, मतलब आपका ये प्रोस्पेक्टिव क्या है देखने का, ये जो स्क्रीन में प्रेजेंट कर रहा हूँ इसमें आप क्या देख रहे हो, तो मैं बता मतलब मेरा प्रोस्पेक्टिव क्या है, आपका प्रोस्पेक्टिव क्या है, ये मैं बस जानना चाहता हूँ। जस्ट आई वांटेड टू नो। एम आई ऑडिबल? यस यस यू आर ऑडिबल कृष्ण। ओके, ओके, सो जस्ट आई एम आस्किंग लाइक व्हाट यू आर सीइंग इन दिस स्क्रीन, आप लोग के मतलब जरिए से ये क्या है, मतलब ये स्क्रीन में क्या है अभी। अगर अगर ठीक है वो नहीं तो मैं अगर यहाँ पे कुछ शो कर रहा हूँ यहाँ पे, तो ये क्या आप लोग ये अगर ये फोन है ठीक है तो आप लोग क्या इसे देख के क्या आप क्या सोच सकते हो? मैं बस थिंकिंग प्रोसेस देखना चाह रहा हूँ आप लोग का, बस और कुछ नहीं।
Anyone? Latest phone of iPhone, which you call it. Yeah. Okay. थैंक यू सर, थैंक यू सो मच फॉर योर रिस्पॉन्स. तो आपने यहाँ पे देखा कि सर ने आपने आपने बताया कि दिस इज लाइक फोन, ओके, बट एज अ एनिमेटर लाइक एज अ डिजाइनर, व्हाट आई विल सी, व्हाट इज द कलर ऑफ दिस फोन, व्हाट इज द लोगो, व्हाट इज द ब्रांड. सो दिस इज माई फर्स्ट लाइक थिंकिंग ऑफ दिस फोन, लाइक ये किस तरह से दिख रहा है वो तो ठीक है, मतलब ये फोन है वो आपका, मतलब वो आपका थिंकिंग, लेकिन एज अ डिजाइनर उनका वो पर्सपेक्टिव ऊपर डिफरेंट होता है. तो वो ना हम लोग को पहले से ही जनरेट करना पड़ता है कि हाँ अगर मैं इस फील्ड में जा रहा हूँ तो ये मतलब कम्प्लीटली, क्योंकि ये पूरा डिफरेंट फील्ड है, ये आईटी इंडस्ट्री से डिफरेंट फील्ड है. हाँ इंटरलिंक्ड है, ये हर एक चीज इंटरलिंक्ड है, बट लेकिन ये इसका जो सोचने का तरीका हो या फिर जो करने का तरीका है ये कम्प्लीटली डिफरेंट हो. आपको फुल ऑफ डेडिकेशन देना चाहिए, मतलब फुल ऑफ डेडिकेशन आपका रहेगा तभी आप इस फील्ड में आप मतलब अच्छे से सक्सेस कर पाओगे, नहीं तो फिर थोड़ा सा आपको मुश्किल होगा. तो मैं बस यही बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे थोड़ा सा इमेजिनेशन और क्रिएटिविटी आपको इसमें बहुत ज्यादा मतलब मैटर करता है इस फील्ड में, और स्टोरी टेलिंग होना चाहिए, क्योंकि इसमें आप जान रहे हो कि कोई भी चीज में अगर आप यहाँ पे अगर कोई भी अगर एड कंपनी अगर एक एनिमेटर को हायर करता है तो वो क्यों हायर करता है, ताकि वो अपने मतलब ब्रांड को थोड़ा सा एडवर्टाइज कर पाए. और अभी आप जान रहे हो कि मतलब ये कुछ भी हो अभी ऑफलाइन जो मार्केटिंग है उससे ज्यादा बूम कर रहा है ऑनलाइन मार्केटिंग. क्यों? क्योंकि दिस इज द रीजन, बिकॉज लाइक पीपल आर गेटिंग अट्रैक्ट बाय दिस ऑल द एनिमेशन काइंड ऑफ थिंग्स लाइक दिस ऑल द विजुअल इफेक्ट्स वट एवर लाइक वी आर सीइंग एंड वी आर लाइक गेटिंग आवर आईज आर गेटिंग लाइक ओनली 9 सेकेंड टू कैच एवरीथिंग. If we are like, अगर हम 9 सेकेंड में अगर जो शो कर रहे हैं अगर वो मेरे आँख को लग गया तो मतलब कि हाँ वो मतलब मुझे वो भाएगा कहीं ना कहीं, वो मेरे बैक ऑफ माइंड मतलब माइंड के पीछे मतलब वो रिकॉल होते रहेगा कि हाँ मैंने वो देखा था, वो अच्छा लग रहा था देखने में और मुझे वो खरीदना है. ये एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है जो कि यहाँ पे भी यूज होता है, और वही चीज हम लोग लर्न करते हैं यहाँ पे भी. हम लोग भी कॉलेज में जाते हैं तो सेम चीज लर्न करते हैं, टेक्निक्स लर्न करते हैं क्या चीज है. अगर वो अगर आपके माइंड में पहले से ही है, अगर वो सोचने का तरीका आपके पास पहले से ही है तो वहां पे थोड़ा सा आपको इजी होगा. तो बस यही है एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के रूप में. और ओके मैं बता दिया कि मतलब अब क्या क्या कोर्सेस होना चाहिए, मतलब क्राइटेरिया क्या है इसमें जाने के लिए. 12 पास होना चाहिए, 50% उसमें मिनिमम मार्क्स होना चाहिए, थोड़ा सा क्रिएटिव माइंड होना चाहिए, स्टोरी टेलिंग होना चाहिए. अब मैं बताता हूँ कि इसमें मतलब क्या क्या कोर्सेस हो सकते हैं. तो डिग्री इसमें से थ्री टाइप्स कोर्स होते हैं. एक होते हैं डिग्री कोर्स, डिप्लोमा एंड पीजी डिप्लोमा एंड शॉर्ट टर्म कोर्स. तो डिग्री कोर्स में आते हैं बीएससी इन एनिमेशन एंड मल्टीमीडिया, बीएससी मल्टीमीडिया प्लस आप साथ में डिप्लोमा भी कर सकते हो मल्टीमीडिया का, और बीएससी इन गेम डिजाइन एंड डेवलपमेंट, बीए इन एनिमेशन एंड मल्टीमीडिया, बीए इन डिजिटल फिल्म मेकिंग एंड एनिमेशन, और डिप्लोमा जो कि 6 मंथ और लाइक मोर देन 1 ईयर का ये कोर्स होता है, जिसको भी करके मतलब आप इंडस्ट्री में जा सकते हो. लेकिन ये बस आपको टेक्निक सिखाएगा कि आप इसमें फील्ड में अगर आप गए हो तो बस टेक्निक मतलब ये यूज करके आप मतलब सॉफ्टवेयर को यूज करके बस आप काम कर सकते हो, लेकिन फिर आप कुछ टाइम के बाद आउटडेटेड हो जाओगे. मतलब वो बस जब आप प्रेजेंट में वर्क कर रहे हो उस समय के लिए यूज होगा, लेकिन उसके बाद आप फिर यूज नहीं कर पाओगे. क्यों? क्योंकि हर समय के बाद अभी भी आप देख रहे हो फेसबुक मेटावर्स यूज ये लॉन्च कर रहा है, वो अपना कंपनी का सारा मतलब सारा कुछ मेटावर्स में यूज कर रहा है. मतलब मेटावर्स क्यों वो लॉन्च कर रहा है? क्योंकि वो देखने का जो तरीका है हम लोग का वो चेंज करने वाला. पहले हम लोग मोबाइल से यूज टू नहीं थे, हम लोग मोबाइल को यूज नहीं करते थे. हम लोग पहले प्रिंट मीडिया हो गया या फिर जो भी है बुक्स को पहले पढ़ते थे, लेकिन अब हर एक चीज मोबाइल हो गया या फिर लैपटॉप हो गया उसमें देखते हैं, उसमें करते हैं. अभी भी ये वेबिनार अभी ऑनलाइन कर रहे हैं, पहले हम लोग ऑफलाइन करते थे. तो ये एक टाइम टू टाइम चेंज हो रहा है, ये जो भी ये जरिया ये चेंज हो रहा है. तो ये एक जरिया चेंज होने वाला है, तो इसके लिए हम लोग अगर डेप्थ नॉलेज ले इसका शुरू से ले, मतलब कुछ भी हो अगर शुरू से इसका मतलब नॉलेज रहे हम लोग के पास तो कुछ भी हम लोग कर सकते हैं. अगर हम लोग को पता ही नहीं है कि वो सॉफ्टवेयर ठीक है, टूल्स पता चल जाएगा कि हम लोग टूल्स पे कैसे वर्क कर रहे हैं, अगर वो हमको पता चल गया हम काम कर रहे हैं. लेकिन अगर
वो अगर हम लोग पता है कि वो कौन सा मतलब सॉफ्टवेयर बना है तो कैसे बना है, अगर वो कौन सा लैंग्वेज यूज हुआ है उसमें, अगर वो सब अगर हम लोग को पता हो तो कुछ भी चेंजेज हो ना तो हम लोग को वो बेसिक्स पता हो, तो वो बेसिक के थ्रू हम लोग आगे भी मतलब थिंकिंग करके और उससे में हम आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर डिप्लोमा में हो तो मैं मतलब ये बताना चाह रहा हूँ, मतलब बेसिकली मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, मैं प्रीफर कर रहा हूँ डिग्री कोर्स के लिए, क्योंकि यहाँ पे डिप्लोमा और शॉर्ट टर्म कोर्स ये तो आप लोग को शॉर्ट टर्म में मतलब आपको अर्निंग के लिए दे देगा, मतलब आप इसमें जाके सारे कुछ कर सकते हो, लेकिन ये आप लोग के लिए बेस्ट नहीं होगा, ये बस कुछ टाइम के लिए आप मतलब इसमें सही से सर्वाइव कर सकते हो, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए दिस इज नॉट गुड फॉर यू। और ये मैं बताना चाह रहा हूँ कि मतलब ये इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी आईआईटी मुंबई ये एक एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाता है, जो कि आप मतलब ये मार्च या अप्रैल में होता है, जब ये एग्जाम हम लोग का 10 और 12 के बाद जब खत्म हो जाते हैं ना, उसके बाद वहाँ पे वो फॉर्म आते हैं, आप उसको अगर वो फिलअप करके आप उसमें आप एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हो। तो ये बहुत सारे कॉलेजेज है जो कि अभी ये अरीना एनिमेशन हो गया, मैक हो गया, और भी बहुत सारे कॉलेजेस हैं, मैं जस्ट सेकेंड में बताता हूँ आप लोग को लिस्ट आउट। मैक हो गया, फिर एरिना एनिमेशन हो गया, जैसे हिमालयन यूनिवर्सिटी हो गया, जो ये सब टॉप मतलब एनिमेशन एंड मल्टीमीडिया के फील्ड में ये सब टॉप कॉलेजेस है। और आईआईटी एक गुवाहाटी में भी है, वहां से भी आप ये कोर्स कर सकते हो, जो कि मतलब आप अच्छे से मतलब वहां पे आपको थोड़ा आपके नॉलेज को ब्रशअप कर सकेगा, और मतलब क्या बोल सकते हैं, मतलब आप थोड़ा सा बूस्टअप हो सकते हो। और एक एक और चीज की मतलब अगर आप इस फील्ड में अगर जाना चाह रहे हो तो मतलब बस ये आप डिग्री और मतलब ये इस चीज पे आप डिपेंड मत रहो, आप थोड़ा सा नॉलेज मतलब आउट ऑफ सोर्स, मतलब अभी भी मतलब हमारे पास ऑनलाइन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में मतलब बहुत सारे नॉलेज पड़े हुए हैं, कहीं पे भी जाओ, आप यूट्यूब पे भी जाओ, थोड़ा सा अगर आप एनिमेशन के बारे में सर्च करोगे तो वहां पे मतलब भर के आ जाएंगे। हाँ, लेकिन वहाँ पे पूरा डेप्थ नॉलेज नहीं है, थोड़ा सा नॉलेज है, लेकिन हाँ वो बता देगा कि हम लोग को किस तरह से किस रास्ते पे चलना चाहिए, ताकि हम आगे भी जाके मतलब अच्छे से इस चीज को कर पाए। आप लोग को कॉलेज और जो भी है मतलब कॉलेज और ये जो शॉर्ट टर्म और डिप्लोमा कोर्सेज जो होंगे वो आप लोग को बताएगा कि मतलब वो बस किस तरह से टेक्निक आप लोग को बताएगा, लेकिन पूरा एडवांस नॉलेज जो कि अभी मार्केट में क्या चल रहा है, जो अभी जो हम लोग क्या यूज टू है, वो आपको वहां पे नहीं बताया जाएगा, इसलिए आप चारों तरफ से अगर आप घेर रहे हैं इसमें तो मतलब आपके लिए बेस्ट होगा। हाँ, तो अब मैं बताता हूँ कि अगर आप ये कोर्स कर भी लिए, ठीक है, तो अब आपके लाइफ में क्या है, मतलब क्या कर सकते हो ये कोर्स करने के बाद, मतलब कि कहाँ कहाँ आप क्या कर सकते हो, मतलब आप एनिमेटर बन सकते हो, डिजिटल आर्टिस्ट बन सकते हो, मोशन ग्राफिक आर्टिस्ट बन सकते हो, मल्टीमीडिया स्पेशलिस्ट बन सकते हो, फिल्म एंड वीडियो एडिटर बन सकते हो, वीएफएक्स आर्टिस्ट बन सकते हो, ग्राफिक डिजाइनर बन सकते हो, गेम आर्टिस्ट बन सकते हो, फ्रीलांसर बन सकते हो। अगर आपको कुछ भी नहीं मिला ना तो आप डेफिनेटली आप फ्रीलांसिंग कर सकते हो, क्योंकि अभी इस टाइम पे अभी जो भी है ना इंडिया में फिल्म इंडस्ट्री में आप चाहोगे तो मतलब चाहोगे क्या नहीं, मतलब 1% ऑफ VFX सिर्फ इंडिया में यूज होता है कोई भी फिल्म में, अगर आप बाहुबली का ले लो या फिर कोई और भी, ये सिर्फ 1% है। आप हॉलीवुड के मुताबिक अगर बॉलीवुड की बात करो तो सिर्फ यहाँ पे 1% VFX यूज होता है, जो कि क्यों, क्योंकि यहाँ पे ना उतना मतलब इन्वेस्टमेंट यहाँ पे नहीं हो पाता है, हम लोग के पास उतना मतलब आप सैलरी आप वो दे नहीं पाते हैं, तो मतलब इंडियन इंडियन एम्प्लॉय को वो दे नहीं पाते हैं, तो वो मतलब उतना बजट नहीं हो पाता उनके पास, तो इसी कारण से मतलब वो मतलब हायर करते हैं, मतलब वो बाहर के मतलब ज्यादा जितना हो पाता है वो कम से कम मतलब VFX आर्टिस्ट, मतलब हमारे इंडिया में तो टैलेंट की कमी नहीं है, वो बहुत ज्यादा है, मतलब जितने भी आप VFX बोल जितना भी हॉलीवुड के फिल्म एनिमेटेड फिल्म देखते हो ना, मोस्ट ऑफ द पीपल इंडिया के होते हैं, क्यों, क्योंकि वो यहाँ पे सैलरी कम होते हैं तो वो क्या करते हैं, फ्रीलांसिंग वर्क ले लेते हैं, जैसे अभी आप डबल नेगेटिव कंपनी का आप एक एग्जांपल मैं ले रहा हूँ, तो वो क्या करते हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट मूवीज का वो ले लेता है, एक साथ ले लिया और प्रोजेक्ट ले लिया, उसके बाद फिर मतलब यहाँ पे अपने इंडियन आर्टिस्ट को वो हायर करके वो यहाँ पे वर्क करवाता है, और वो वहाँ पे मतलब वो मूवी का नाम होता है दूसरे कंट्री में। तो यहाँ पे ये इस चीज की कमी है इंडिया में, लेकिन
अगर इसमें, लेकिन बाकी और चीज में इसमें सारा कुछ है, नेम है, फेम है, मनी है, सारा कुछ है, बस एक चीज की कमी है इंडिया में, बस यहाँ पे थोड़ा सा मतलब सैलरी थोड़ा सा इंडिया के मतलब बाकी बाकी अदर कंट्री के मुताबिक यहाँ पे इंडिया वाले का मतलब थोड़ा सा सैलरी पैकेज थोड़ा सा कम रहती है, लेकिन आप फ्रीलांसिंग करके वो थोड़ा सा आप सही कर सकते हो अगर आप दूसरे प्रोस्पेक्ट में नहीं गए तो। लेकिन मतलब मैं लास्ट स्टेज ये बता रहा था, फर्स्ट स्टेज तो ये है कि मतलब आप इस कोई भी फील्ड में घुस गए तो आपका सैलरी पैकेज 100% ये 100% सही रहेगा, और ये मिनिमम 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 का बात कर रहा हूँ मैं, 6 लाख टू एवर भी रहेगा, नीचे नहीं रहेगा। ओके, आप लोग का अगर कोई क्वेश्चन है तो अब आप पूछ सकते हैं, मतलब जो भी क्वेश्चंस हो आप लोग का। यू कैन आस्क क्वेश्चन बाय राइटिंग इट इन द चैट बॉक्स। So we are waiting for you. We are giving you 2 minutes. So if you have any questions, you can start writing on the chat box. सिक्स लाख मिनिमम पैकेज, या मैं बता रहा था कि मतलब अगर आप कोई भी अच्छे इंडस्ट्री में घुस गए, मतलब ये जो जो भी मैं बताया आपको ये सब फील्ड में, तो ये 6 लाख मिनिमम पैकेज रहते ही रहते हैं। मतलब मैं आपको ये नहीं बता रहा हूँ कि मतलब ये आपको कंपनी देंगे, ये आपके मतलब क्रिएटिविटी पे भी डिपेंड करता है कि आपको कितना मतलब आप कितने स्किल्ड हो, कितने क्या है, मतलब आपको कितना आता है बस। तो ये मतलब मैं एक बोलना चाह रहा हूँ कि मतलब इस फील्ड में गए तो मतलब आपको ऐसा नहीं है कि मतलब आप मतलब कहीं पे भी भटक रहे हो, कहीं पे भी जाके मतलब कोर्स तो कर लिया लेकिन कुछ मिला नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। आप कहीं ना कहीं आप एक मतलब सेटल्ड हो जाओगे 100%, मेरा कहने का मतलब ये है, और ये आप अच्छे अर्निंग कर सकते हो इसमें। There is one question from my side on behalf of students just now. श्योर सर, या श्योर सर, What are the government benefits basically? What is the support of the government in this field? Like, if any student wants to pursue his career in animation and designing, so is there any government support also for that student? There is a government support, sir, and there will be like government job also in this field. So if you are like working in like multimedia, like if you are working in a TV channel like DD National and all, this is like government, right? So this there will be like support, like they will give you some margin, or like they will give you like if you are apply for the job, they will give you like jobs and all, but like you should be eligible for that. I think I hope I have answered your question. Yes. One question is there from Sudiksha Kandve. What kind of personality trait we need to be successful in this field? Okay, so personality trait. Can you explain more? Like what you wanted to ask? Sudiksha, the question is, what kind of personality trait we need to be successful in this field? This question is not clear. Sudiksha, can you write your question once again? Or you can unmute yourself and Yeah, you can ask ask, your you should query. ask directly. Okay, what kind of personality trait, Like like quality? qualities, yeah, qualities wise I said like qualities, थोड़ा सा क्रिएटिव थिंकिंग होना चाहिए आप लोग का, थोड़ा पर्सनैलिटी डेवलप आपके अंदर में होना चाहिए, और हाँ एक एक जो सबसे इम्पोर्टेंट है, इसमें थोड़ा सा डेडिकेशन चाहिए ही चाहिए। अगर आप डेडिकेटेड नहीं हो इस फील्ड में तो मतलब थोड़ा सा आप
कंपटीशन तो अभी पता ही है हर एक फील्ड में, इसमें भी है, ऐसा नहीं है कि आप इस फील्ड में आ गए तो कंपटीशन नहीं है. तो ओके आफ्टर विच क्लास वंस अगेन आई एम फर्स्ट आई एम एंसरिंग सुदीक्षा, आफ्टर दैट आई विल आंसर यू आयुष कुमार सिन्हा. ओके सो फर्स्टली यू हैव टू लाइक डेडिकेटेड इन दिस फील्ड समीक्षा सुदीक्षा. ओके यहाँ पे पूरी फुल डेडिकेशन चाहिए, क्योंकि अगर आप इसमें डेडिकेशन नहीं दे रहे हो तो मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे आप मतलब सोचने का तरीका आपका डिफरेंट होगा, और यहाँ पे ना थोड़ा सा आपको कलर स्कीम ये सब का थोड़ा सा ज्यादा सा पकड़ होना चाहिए. अगर नहीं हुआ तो मतलब आप थोड़ा सा बैक स्टेज जाओगे, तो ये थोड़ा सा सही नहीं है. यहाँ पे थोड़ा सा आपको इस चीज पे माइंड करना चाहिए, थोड़ा सा आपको डेडिकेशन ज्यादा देना है, थोड़ा सा क्रिएटिव होना चाहिए, थोड़ा क्रिएटिव थिंकिंग होना चाहिए, और मतलब थोड़ा क्रिएटिव फील्ड की तरफ आपको थोड़ा ज्यादा ध्यान होना चाहिए. अगर आप कोई भी अगर कोई मूवी देख रहे हो तो एक मूवी देखने का तरीका क्यों, मतलब नॉर्मल लोग इस तरह से देखते हैं कि उसमें मतलब किस तरह से स्टोरी को कन्वे किया गया है, लेकिन एज अ मतलब कोई एनिमेटर और मल्टीमीडिया पर्सन वो कैसे देखेगा कि वो एक्शन को कैसे कवर अप किया गया है, उस एक्शन में क्या मतलब यूज किया गया है, उस वहां पे किस क्या टेक्निक को यूज किया गया है कि हम मतलब वहां पे उस तरह से वो प्रेजेंट किया गया. क्योंकि मैं बेसिकली ये बता दूं कि ये जो फील्ड है ये फुल्ली ये रियलाइजेशन बेस्ड पे बना हुआ है, ना कि मतलब ये रियल होता है, कुछ भी रियल नहीं होता है. अगर मैं एज एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ पे मतलब ये बोतल को मारा पंच, ये तो मतलब बहुत सारे स्पार्कल्स हो जाएंगे, लेकिन ये होता नहीं है एक्चुअल में. इसको क्रिएट किया जाता है, कैसे किया जाता है, ये हम लोग का सॉफ्टवेयर की मदद से और ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की मदद से ये चीज हम लोग करते हैं. तो दीज आर द क्वालिटीज व्हाट आई से लाइक क्रिएटिव माइंड और लाइक व्हाट एवर द थिंग्स. ओके या क्रिएटिव माइंड्स ऑन लाइक फुल ऑफ डेडिकेशन, और बस यही सब क्वालिटीज आपके अंदर होना चाहिए, हार्ड वर्किंग होना चाहिए, ये हर एक फील्ड में होना चाहिए, ना कि दिस फील्ड में. ओके सो आई होप आई आंसर योर क्वेश्चन सुदीक्षा. नाउ आई एम कमिंग टू आयुष कुमार सिन्हा, आफ्टर विच क्लास वी कैन ज्वाइन. सो आयुष हम लोग मतलब 10th के बाद भी ज्वाइन कर सकते हैं और 12th के बाद भी ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डिप्लोमा में जाना चाहते हो तभी आप 10th के बाद ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन अगर आप डिग्री में जाना चाहते हो तो 12th के बाद डेफिनेटली आपको 12th पास चाहिए ही चाहिए, अदरवाइज वी डोंट हैव एनी ऑप्शन लाइक कि मतलब आप 10th के बाद डिग्री करना चाहते हो तो नहीं हो सकता है वो. तो आपको 12th पास मिनिमम आपको 12th पास होना चाहिए, और 12th पास ये नहीं कि मतलब साइंस कॉमर्स या आर्ट्स कोई भी स्ट्रीम से भी आप कर सकते हो, ये नहीं कि आप साइंस से ही कर सकते हो, आर्ट्स से भी कर सकते हो, कॉमर्स से भी कर सकते हो, कोई भी स्ट्रीम हो, ये मतलब मिनिमम 50% मार्क्स आपको चाहिए तो आप इस फील्ड में जा सकते हो. सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम अविज्ञा कापसी में. ओके हाउ शुड वी अप्रोच फॉर द प्रिपरेशन ऑफ CEED, that is common entrance exam for design, I think. Yes. Yeah, correct, sir. So we can, this is like online form, you can fill up this online form, and this is like happening, I'm not like confirm this date, but you can check on internet. This is going to happen in between April to May. So you can get more information on that there, like you will do research and everything. So whatever the question and everything will be asked, this is like basic question. This is related to your means like 10 or 12 thing only. Not like more than. आप लोग को मतलब basic knowledge भी है ना आपको इस industry के बारे में मतलब थोड़ा सा भी, तो आप इस exam को clearly आप design को मतलब design industry के बारे में तो आप clearly इस exam को आप मतलब pass out कर सकते हो और मतलब अच्छे से कर सकते हो. लेकिन इसमें भी कंपटीशन, क्योंकि IIT एग्जाम है तो ये बहुत ज्यादा इसका कंपटीशन है, तो ये थोड़ा सा आपको इसके लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा आपको. आई थिंक आई होप आई आंसर यू अभिज्ञा. इज द नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम आयुष कुमार, इट इज द सिस्टम रिक्वायरमेंट्स फॉर एनिमेशन, व्हाट आर द सिस्टम. डेफिनेटली दिस इज लाइक एवरीथिंग इज बेस्ड ऑन सिस्टम, सो यू हैव टू लाइक हैव अ प्रॉपर सिस्टम. मतलब ये जो भी है ना एनिमेशन को कोई भी सॉफ्टवेयर आपका
मिनिमम मतलब 4 GB 8 GB रैम और मतलब ग्राफिक्स कार्ड होना चाहिए, अच्छे ग्राफिक्स कार्ड, और मतलब तभी ये रन करेगा आपके सॉफ्टवेयर पे। अदरवाइज लाइक ये सिस्टम मतलब उसके नीचे ये कॉन्फ़िगर नहीं करेगा, और ना आप उस पर यूज अप मतलब यूज भी नहीं कर सकते हो, क्योंकि ये इतने ज़्यादा हैंग, और मतलब ये क्योंकि ग्राफिक्स रिलेटेड है, थोड़ा सा ग्राफिक्स इसमें चाहिए ही चाहिए, तो थोड़ा सा आपको इसमें मतलब ध्यान देना पड़ेगा। रिक्वायरमेंट्स अगर आप बोलोगे तो ये मिनिमम 8 to 12 GB रैम और ग्राफिक्स 4 GB इज इनफ लाइक फॉर द बिगनर, एंड या दैट्स इट। आई होप आई आंसर योर क्वेश्चन आयुष। So one more question I would like to ask Krishna. We had talked about the career opportunities in this animation and designing. So see, every field has something good, something bad. So Correct. what are the type of factors which we call it? What are the disadvantages like once you are in this field? So there must be something. There is like there will be like disadvantage. I really means यहाँ पे ना थोड़ा सा टाइम मैनेजमेंट आपको बहुत सही से करना राइट पड़ेगा। राइट अदर या अदरवाइज लाइक यू विल नॉट एबल टू स्लीप, और लाइक यू विल नॉट एबल टू गेट टाइम मोर इनफ, बिकॉज लाइक दिस इज टाइम टेकिंग प्रोसेस। वॉट एवर यू आर डूइंग, वॉट एवर यू आर डूइंग, दिस इज लाइक टाइम टेकिंग। इफ यू आर क्रिएटिंग अ स्मॉल एनिमेशन, आई हैव वर्क ऑन लाइक द एनिमेशन विच आई गोट 24 FPS अवार्ड, दैट इज लाइक 29 सेकेंड एनिमेशन, एंड आई हैव वर्क 6 months ऑन दिस। माय गुड्स, या सो दिस इज लाइक टाइम टेकिंग, बट द आउटपुट, वॉट एवर द आउटपुट विल कम, दैट विल लाइक ऑसम। वो उसके बाद ना आपको ये सब जो पेन है ना, आपके बैकअप पेन थोड़ा सा, तो वो सब आप भूल जाओगे। लेकिन हाँ, ये एक थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, लेकिन इसमें ये चीज मैनेज कर सकते हैं। अगर रात को भी मैं कल प्रेजेंटेशन जब क्रिएट कर रहा था, तो मैं रात को 1 बजे लगभग क्रिएट कर रहा था, क्यों? बिकॉज ऑफ दिस वर्क वन। राइट right. और कहा भी जाता है कि अच्छी चीजों के लिए कुछ समय देना ही पड़ता है। करेक्ट करेक्ट करेक्ट, विदाउट दैट इट्स रियली नॉट पॉसिबल। सो स्टूडेंट्स, कैन वी हैव सम मोर क्वेश्चंस? अभिजीत सर, सर आई ऑन बिहाफ ऑफ स्टूडेंट्स आई जस्ट आस्क दिस क्वेश्चन। कृष्णा, आई यस सर, थिंक ऑल ऑफ अस आर नोइंग दैट ही इज अ ब्रिजली एल्यूमनस। So Krishna, it would be wonderful if you can share your journey as to how you moved out from Brijbi Vidyalaya. What was your journey like? How, what was kind of your experience, and how did you reach to this field? If you can share with us, with our students. श्योर सर, थैंक यू सो मच। मैं यहाँ से मतलब 2017 में यहाँ से पास आउट हूँ 12th से। तो मैं जब यहाँ पे मतलब यहाँ पे था, तो मुझे मतलब सारे लोग फोर्स कर रहे थे इंजीनियरिंग फील्ड में जाने या फिर डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में जाने के लिए। तो मैं मतलब ना थोड़ा सा उस समय में थोड़ा सा टेंस था, क्योंकि मुझे उस चीज में इंटरेस्ट ही नहीं था। मैं रियली ये फेक में बता रहा हूँ, मैं अभी भी बता रहा हूँ, मतलब मैं अभी भी पेरेंट्स से बात करता हूँ तो मैं पापा को ये चीज बताता हूँ कि मतलब उस चीज में मतलब मैं कंप्लीटली एग्री नहीं था अपने आप से, मैं सेटिस्फाइड नहीं था। और कहीं ना कहीं बैक ऑफ माइंड मेरे अंदर में चलता था कि मतलब मैं मेरे मतलब कंप्यूटर टीचर रहते थे राजीव सर, 7-8 में बीडी नास्कर सर भी थे। तो उस समय मतलब वो कोडिंग ये सब के लिए बहुत मुझे मतलब करते थे, और हाँ काफी यूज भी हुआ, मतलब वो कोडिंग ये सब मतलब ये इस फील्ड में मुझे ये काफी यूज हुआ। लेकिन जब मैं मतलब उस समय भी करता था ना, तो मेरा इंटरेस्ट रहता था कि हाँ मैं क्या क्रिएट कर रहा हूँ, फोटोग्राफी हो गया या फिर मतलब कुछ डिजाइन हो गया ना, तो मैं उस चीज पे ज्यादा फोकस्ड रहता था। तो मतलब मैं जब 12th पास आउट हुआ, तो मतलब मुझे ये इस चीज का आइडिया नहीं था कि मतलब मैं जाऊं तो जाऊं क्या, मैं इंजीनियरिंग तो करना नहीं मुझे, और फिर करना तो करना क्या है। तो फिर मुझे ये आइडिया मिला एनिमेशन एंड मल्टीमीडिया का। जब मैं यहाँ पे गया, तो मुझे ये पता चला कि हाँ ये तो मेरा हॉबी है, अब मैं इसे हॉबी है तो मैं इस प्रोफेशन क्यों नहीं बना दूँ। तो फिर मैं इसे रिसर्च करते करते, मैं रिसर्च करने के बाद मुझे मतलब कुछ आइडिया मिला, फिर मैं मतलब ये BSc एनिमेशन एंड मल्टीमीडिया में मतलब हिमालयन यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया। वहां पे मुझे टेक्निकल नॉलेज मिला, लेकिन मैं डिप्लोमा भी किया हूँ जो कि मैक से किया हूँ, जहाँ पे वो एडवांस नॉलेज जो कि अभी इंडस्ट्री में क्या चल रहे हैं,
तो वो इंडस्ट्री के बारे में वो बताते हैं, मोस्टली डिप्लोमा में वही चीज होता है। मैं इसलिए यहाँ पे भी यहाँ पे मेंशन किया हूँ कि बीएससी मल्टीमीडिया प्लस डिप्लोमा इन एनिमेशन एंड मल्टीमीडिया। तो वहां पे आपको क्या होगा कि जो अभी मतलब जो इंडस्ट्री यूज कर रहे हैं ना, आप उससे मतलब फेमिलियर हो जाओगे। तो आप कभी भी आप इंटरव्यू के लिए जाओगे या फिर कभी भी मतलब आपको कोई भी वर्क होगा ना, तो आप फुल्ली प्रिपेयर्ड होगे कि मतलब क्या चीज आपको मतलब आपके सामने आने वाला है। तो ये चीज था मेरे लाइफ में, मतलब मैं ग्रिजली से कैसे आउट हुआ, मतलब वहां पे मतलब उस टाइम तो मुझे ज्यादा नॉलेज नहीं था। हाँ, और एक बात और, जब मैं वहां पे था तो विजय कुमार सर को मैं बताया था, विजय कुमार सर फिजिक्स टीचर थे हमारे, तो वो बताया मैंने कि सर मैं मतलब मेरे साइंस में, मैं साइंस का स्टूडेंट हूँ, लेकिन मैं साइंस में मुझे मतलब मेरा ज्यादा मार्क्स भी नहीं है सही, मैं करूँ तो करूँ क्या करूँ। तो उन्होंने बोला कि ठीक है, तुम्हारा क्या मतलब इंटरेस्ट क्या है, वो मेरे मेंटर भी थे। तो विजय सर बताया कि मतलब मैं बोला कि सर मेरा इंटरेस्ट तो इसमें है, एनिमेशन एंड मल्टीमीडिया में, मतलब एनिमेशन एक फील्ड है तो क्या मैं इसको कर लूँ। तो सर बोला कि ठीक है, सोचो मत, अगर तुम्हारे अंदर में ये अंदर से फीलिंग आ रहा है तो तुम करो। तो मैंने किया और आगे मतलब मैं मतलब अपना कोर्स कंप्लीट भी नहीं किया था, मुझे ये जॉब ऑफर आ गया था अमेजोन की तरफ से। तो ये मेरा जर्नी है, मतलब मतलब 12th के बाद कैसे क्या किया मेरे अंदर। और एक एक बात मैं और शेयर करना चाहूंगा कि लाइफ में अगर पेन ना हो तो मतलब कुछ पाने में मजा नहीं आता। तो मेरे लाइफ में भी थोड़ा सा पेन था, जो कि मतलब थोड़ा सा पढ़ाई में मतलब थोड़ा सा दिक्कत आती थी मुझे। तो वो चीज मतलब ना मुझे कहीं ना कहीं बैक ऑफ माइंड मेरे चलते रहता था, नहीं मुझे जब मैं इस फील्ड में घुस गया हूँ तो मतलब जो करके दिखाना है कि मतलब मैं कर सकता हूँ इस चीज को, और मैंने किया। और ये मेरा अंत नहीं है, मैं इससे और आगे करूंगा, और आगे मतलब जो भी है डिजाइन इंडस्ट्री मतलब जो भी है मैं करता रहूंगा। Yeah, wonderful, wonderful, Krishna. Your answer is like your smile and very simple, the way you are. Wonderful. Thank you, sir. Yeah, students, if you have any other question, please type it in the chat box. one question is there from Ayush Kumar. Can you Okay. suggest some good colleges for animation in India? Yeah, sure. I would request Krishna to repeat the answer. Okay, so there will be like Arena Animation, that is in Mumbai, that is also in Bengaluru, and just a second, Birla Institute of Technology, that is in Jaipur, फिर VIT Vellore, MIT University is also there, which is providing good animation and multimedia course. And like, yeah, IIT Mumbai, I already mentioned here, like that is the best college, I think. So you can go here, like if you are not getting like your seats or like whatever the things will be here, like you will not get like, then you can apply for the Arena Animation. That is the good thing, I think, for my knowledge. You can search like, what I'll say. Yeah, as per my knowledge, like Arena Animation and MAC Himalayan University, these are the best colleges which is offering this kind of course, like good amount of knowledge and like good things like will be there. Yeah. Not MAC, sir. This is MAC. I'm typing here. It's MAC. No, MAAC. MAAC. Okay, Matt. Man, it is MAAC. Maya Academy of Advanced Cinematics. So I think, sir, there is no more questions from the students.
Students, do we have any other question? Krishna, I'd request you if you can share your email ID or something, like if the students are having any query, they can contact you. If you can type it in the chat box. Okay. So you, if you have any query, like you can reach out to me on Instagram or like LinkedIn. You can, I'll be really happy to help you guys. Like if you have any query, you can type it there and like you can ask me. So @ Krishna Gupta 2085 refers to the Vidyalaya admission number. Yeah, this is the Right number. Wonderful. Krishna has kept Grizzly Vidyalaya close to his heart. Yeah. And there are students, once they are coming back to us in any form, like few of them are settled, few are in the process to settle. So we feel very happy to welcome them and to just train the young minds, the juniors. And this is the best way to train your juniors. Thank you, sir. And I'm also like really happy. It's like if I can help anyone to enter in this field or like to guide someone to make career in this field, I'll be really happy. That's so nice of you. So, Sudhanshu, sir. Yeah. Okay. Yes. Yes. Should we move forward? Yes. Please move forward. Okay, so now I would request our student service cell coordinator, Sudhanshu Kumar sir, to propose the vote of thanks for today's webinar. Over to you, Sudhanshu sir. On behalf of Grizzly Vidyalaya, I feel very, very amazed and wonderful to conclude this vote of thanks for this webinar that Krishna has offered to our students. I must tell one thing. Like we were like in talks right, I think Krishna, we were conversing about this. We were into this conversation of organizing this webinar from last month itself, right? From January. Yeah, correct, sir. And there were certain mishappening, and due to which I think we are doing it now. And I must say that this multimedia and animation is something like very magical thing. And this is a kind of code, magical code, which I think with the help of you, it has been decoded. That magical code has been decoded. I must say that way, the time which you have given to our students, the way you have explained everything, the way you have presented things, it was wonderful, amazing. I think students must be very happy with it, must be very satisfied with it. And before I conclude, like can we do one thing, Krishna? If you agree to it, can we make a WhatsApp group? Multimedia and animation, where you are and we'll try to add up students who are interested in this particular thing. Sure, sir. I think you have my number, so you can edit to that group to me, and like I'll be really happy to help anyone. Like anyone have any query and like any question, I'll be there for help. So students, those of you are there in this particular webinar, and those students who you know are interested in multimedia and animation course, you can inform them who for some reason have not been able to attend this webinar. So you can inform them also. So if they're interested, so anyone who is interested in this field, they'll come to me, they'll come to my office, they can share their number, WhatsApp number, so that I can add them in that group where this beloved student, Krishna is there, right? So Krishna, thank you very much. It was a wonderful session from you. And let me tell you that smile, which I still recall, like, it has been long back, like in Grizzly Vidyalaya, I have been there for 12 years now.
And yes, for 12 years, I think you were the most smiley face, which I can recall right now. Whenever. Thank you so much, sir. I think there is. You have facilitated this program. Thank you. Thank you, students. Thank you. Thank you, sir, for your vote of thanks. And yes, I would just like to add the smiling face of Krishna, which we find every time a wonderful smile whenever he comes to the campus. And yeah, a small boy ending up with a good animator now. Proud of you, Krishna. Thank you so much, sir. I'm really proud of Vidya Vidyalaya. Like, I'll be part of that school, and whatever I gave, like whatever the things, whatever the knowledge, I'm really happy for that. And like, I'll be really, I can't able to, I don't have enough words to thank, but like, I'll be thanking everyone. Thank you. And so with this, we come to end of this webinar. I will request the students to, I will just say thank you to everyone, our student service coordinator, our resource person for the day, and the students joining on Sunday to have something new. So with this, we come to end. Thank you. Thank you so much. Thank you, everyone. Thank you, everyone.